بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين ميم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إنا فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إنا فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيئته وهذا من عدوه. فاستغاثه الذي من شيئته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبتش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى تريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين صدق الله العلي العظيم. سورة قصص اس کے نام ہی سے واضح ہے، قصص قصے کی جمع ہے، قصص یعنی قصے، اور اس کا تذکرہ بھی یہاں کے اوپر کیونکہ اس میں مختلف انبیاء کے واقعات اس سورے میں بیان ہوئے ہیں، اس بنیاد کے اوپر اس سورے کو سورہ قصص کہا گیا ہے، اور جس میں ارشاد ہوتا ہے کہ یہ کتاب مبین کی آیتیں ہیں جن کو یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے. ہم آپ کو موسیٰ اور فرعون کی سچی خبر سنا رہے ہیں. یہی کمال تھا پیغمبر خطی مرتبت کی تبلیغ کا کہ جو لوگ پیغمبر کے اوپر شاعر، کاہن اور اسی طریقے سے ساحر کے الزام لگا رہے تھے، تو ان کا سب سے بڑا جواب خود یہ قرآن کی آیتیں تھیں کہ کیا کوئی دیوانہ سینکڑوں سال پہلے گزرے ہوئے حالات بتا سکتا ہے؟ اور یہی چیز ان کے سارے پروپیگنڈے کو ختم کر دیتی تھی. جب پیغمبر مکے کی گلیوں میں آتے تھے اور گلیوں میں آنے کے بعد آنے والے، ہونے والے واقعات جو 1,000 سال پہلے، 2,000 سال پہلے، 6,000 سال پہلے گزر چکے، ان حالات اور واقعات، اس میں جناب ابراہیم، جناب موسیٰ، جناب عیسیٰ اور اس سے پہلے جناب نوح، اور ان کے جب حالات بیان کرتے تھے اور ان کی قوموں کا تذکرہ، شہروں کے تذکرے، تو لوگ تعجب میں پڑ جاتے تھے کہ یہ تو بہت پہلے کی خبر دے رہے ہیں. تو یہاں کے اوپر یہ پیغمبر اپنی طرف سے نہیں خبر دیتے تھے بلکہ یہ خود اللہ کی طرف سے وحی ہوتی تھی، اور وحی جو ہوتی تھی اسی کو پیغمبر مکے والوں کے درمیان میں بیان کرتے تھے. تو ہم آپ کو موسیٰ اور فرعون کی سچی خبر سنا رہے ہیں، ان لوگوں کے لیے جو ایمان لانے والے ہیں. جو ایمان لانے والے نہیں ان کو تو کچھ بھی کہو، وہ ایمان لائیں گے ہی نہیں، لیکن ہاں جن کے دل تھوڑے سے نرم ہیں، جو بات سننے کے لیے تیار ہے، ماننے کے لیے تیار ہیں، ان کے لیے یہ سچی خبر ہم سنا رہے ہیں. فرعون نے روح زمین پر بلندی اختیار کی، بہت بڑا ہو گیا، بہت غرور اور گھمنڈ آ گیا، اور اس نے اہل زمین کو مختلف حصوں میں تقسیم کر دیا. کیا مطلب مختلف حصوں میں تقسیم کر دیا؟ اس مسئلے میں مفسرین کے درمیان میں اختلاف ہے کہ فرعون بنی اسرائیل کا مخالف کیوں تھا، کیونکہ خود فرعون جو تھا یہ قبطی قبیلے سے تعلق رکھتا تھا، اور جتنے بھی بنی اسرائیل تھے ان کو اس نے غلام بنا رکھا تھا. لیکن اس کا تعصب کس بنیاد پر تھا، اس میں اختلاف ہے. بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ اس کا سبب بنی اسرائیل کا ایمان اور اعتقاد تھا، کیونکہ بنی اسرائیل جو تھے وہ پہلے سے انبیاء کو ماننے والے اور انبیاء کی اولاد میں تھے، کیونکہ جناب ابراہیم کے جو بیٹے تھے اسحاق، اور جناب اسحاق کے بیٹے تھے جناب یعقوب، جناب یعقوب ہی کی نسل کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے، جو جناب یعقوب کے پھر جو 10 بیٹے تھے اور انہی بیٹوں سے جو نسل چلی. تو یہاں کے اوپر اس فٹ نوٹ میں کہ مفسرین کے درمیان میں اختلاف ہے کہ فرعون بنی اسرائیل کا مخالف کیوں تھا اور اس نے اس قدر ظلم و ستم کیوں ڈھائے تھے. بعض لوگوں کا خیال ہے کہ اس کا سبب بنی اسرائیل کا ایمان اور ان کا اعتقاد تھا کہ وہ نہایت درجہ کامل الایمان قسم کے افراد تھے، حالانکہ بنی اسرائیل کا پورا تذکرہ اس بات کا گواہ ہے کہ ان کی اکثریت صاحب ایمان نہیں تھی. ہاں تھی،
थे नबी की औलाद में से, लेकिन अक्सरियत ऐसी थी जिनका ईमान डावाडोल था, वो रुकने वाले नहीं थे। जनाब मूसा अभी बाद में इसी में आएगा अभी वाकया कि कहां पर रोक के गए थे और कहां चले गए वो सब। तो बनी इसराइल का पूरा तस्किरा इस बात का गवाह है कि उनकी अक्सरियत कभी साहिब ईमान नहीं थी, बल्कि उनका शिआर, उनका नारा और उनका तरीका नबी ये खुदा को अजियत देना और उनसे अजीब गरीब किस्म के मुतालबात करना था। इस एतबार से इन लोगों का ख्याल ज्यादा करीन कयास है कि जिन्होंने नजूमियों की पेशन गोइयों का हवाला दिया है कि फिरौन को यह इत्तला मिल गई थी कि इस कौम में वो शख्स पैदा होने वाला है जो उसकी हुकूमत का खात्मा कर देगा, और इसी बिना पर वो इस कौम के सिरे से फना करना चाहता। यानी बनी इसराइल का जो मुखालिफ था फिरौन, तो वो बनी इसराइल की बुनियाद पे नहीं था, बल्कि इस वजह से वो मुखालिफ था कि उसको नजूमियों ने यह खबर दी थी कि बनी इसराइल ही में मूसा आने वाले हैं जो तेरी सल्तनत को पलटेंगे। लिहाजा वो पूरे बनी इसराइल का मुखालिफ हो गया कि अब इस बनी इसराइल को खत्म ही कर दिया जाए ताकि मूसा ना आए ना हमारी हुकूमत खत्म हो। इस जेल में यह ख्याल भी बिल्कुल बईदस कयास नहीं है, यानी हो सकता यह भी हो कि फिरौन को एक अंदेशा यह भी था कि जिस कौम को कमजोर बना दिया है वो मेहनती जफाकश कौम है, और ऐसी कौम से हमेशा यह खतरा रहता है कि वो किसी भी वक्त कयाम कर सकती है। तुम हुकूमत की बुनियाद पर आज तुम्हारे पास सत्ता है, ताकत है, दबा दो, लेकिन कितने दिन? एक दिन तो यह उबाल आएगा ही। होता ही दुनिया में यही है, जहां जहां जिन जिन मुल्कों में जुल्म हुआ है, जहां जहां कौमों को दबाया गया है, डराया गया है, धमकाया गया है, जुल्म हुआ है, एक दिन पूरा मालूम आवाज पूरा जो है वो लावा जो है फूट पड़ा पूरा, और मालूम हुआ कि पूरी सत्ता रखी की रखी रह गई। तो जुल्म का अंजाम कहीं ठीक नहीं है। तो जिस कौम को जुल्म की चक्की में पीसा जाता है वही कौम चक्की के पत्थरों को चकना चूर कर देती है, और इस तरह मुस्तकबरीन की हुकूमतों का खात्मा हो जाता है। तो कुरान में इरशाद होता है कि फिरौन ने रूए जमीन पर बुलंदी अख्तियार की, उसने अहले जमीन को मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम कर दिया कि एक गरोह ने दूसरे को बिल्कुल कमजोर बना दिया। वो लड़कों को जिभा कर दिया करता था और औरतों को जिंदा रखता था। वो यकीनन मुफसिदीन में से था, फसाद फैलाने वालों में से, और हम ये चाहते हैं कि जिन लोगों को जमीन में कमजोर बना दिया गया है उन पर एहसान करें और उन्हें लोगों का पेशवा बनाएं और जमीन का वारिस करार दें। ये जो आयत है, ये आयत हमारे अइम्मा अलैहिस्सलाम बिलखुसूस इमाम जमाना अलैहिस्सलाम की शान में है। वनुरीदु अन्नमुन्ना अलल्लज़ीन इस्तुज़इफू फिल अर्ज वनजअलहुम अइम्मा वनजअलहुमुल वारिसीन। अइम्मा के पास सब सारे इख्तियारात थे, लेकिन इत सारे इख्तियार के बावजूद उन्होंने अपने आंखों से देखा और उनका हक जाया होता रहा। तो अब अल्लाह का भी वादा है कि हम ये चाहते हैं कि जिन लोगों को जमीन में कमजोर बना, थे बड़े ताकतवर, उनके पास सारे इख्तियार थे, लेकिन तुम लोगों ने सिर्फ जुल्म और बर्बरियत की बुनियाद के ऊपर ऐसा किया, कमजोर बना दिया गया, उन पर एहसान करें और इन्हें लोगों का पेशवा मुकर्रर करें और जमीन का वारिस बना दें। यह आयत खुद बता रही है कि एक दिन जमीन के ऊपर इलाही निजाम कायम होगा और जो अल्लाह का हकीकी वारिस है वो आने के बाद जमीन के ऊपर हुकूमत करेगा इंशाअल्लाह। और इन्हीं को रूवे जमीन का इख्तदार दें, किनको? जिनको जमीन में कमजोर बना दिया गया है, एक दिन इनको हम हुकूमत देंगे, ये कुरान का ऐलान है, और इन्हीं को रूए जमीन का इख्तदार दें और फिरौन और हामान और उनके लश्करों को इन्हें इन्हीं कमजोरों के हाथों से वो मंजर दिखलाएं जिससे ये डर रहे हैं। आज आप देख लीजिए,
कुछ दुनिया के ऊपर ना, ये तो फिरौन का, देखिए तारीख जो है वो दोहराई जाती है, कहते तारीख को तारीख से मिलाया करो अपने हालात से। अल्लाह ने फिरौन और हामान का वाकया बयान किया, कैसे फिरौन और हामान और शद्दाद और नमरूद कितने बड़े थे, उनके मुकाबले में कितने कमजोर लोग उठे और उन्होंने फिरौनियत को खत्म कर दिया और नमरूदियत को मिटा दिया। ये इलाही वादा है। यकीनन आज चाहे वो अमेरिका हो, चाहे इसराइल हो, चाहे जितनी सुपर पावर ताकतें हों, आज आप देखिए कि दुनिया में जो कमजोर कर दिया गया था जिनको, और जिनको कुछ नहीं छोड़ा गया, आज वो सब उनके मुकाबले पे खड़े हैं, और ये कमजोर दिख रहे हैं वो ताकतवर। और ये खुद एक इलाही वादा है कि कमजोरों को हम ताकत देंगे और इन मुस्तकबिरीन को, फिरौनों को, नमरूदों को हलाक करेंगे। और ये हालात अल्हम्दुलिल्लाह बन रहे हैं आज दुनिया के ऊपर। अगर आप नजर करिए तो ये हकीकत में आप बिल्कुल तारीख को तारीख से मिला लीजिए, जो आज यमन में जिस तरीके से आज सऊदीया को और अमेरिका को आज शर्मिंदगी उठाना पड़ रही है, जिस तरीके से सीरिया में मुंह की खाई है, जिस तरीके से इराक में मुंह की खाई है, जिस तरीके से अफगानिस्तान से भागना पड़ा है, ये सब हालात बन रहे हैं ये सब पूरे। और उन्हीं को रूए जमीन का इख्तदार दें और फिरौन और हामान और उनके लश्करों को इन्हीं कमजोरों के हाथों से वो मंजर दिखलाएं जिससे ये डर रहे हैं। और हमने मादर मूसा की तरफ वही की कि अपने बच्चे को दूध पिलाओ। कौन मां? वो मां कि जिसने डर की वजह से, खौफ की वजह से अपने बच्चे को दरिया के हवाले कर दिया था। उस मां को वही हो रही है, जाओ अपने बच्चे को दूध पिलाओ। वाकई इलाही निजाम देखिए आप। जब उसकी जिंदगी का खौफ पैदा हुआ तो उसे दरिया में डाल दो, जब उसे उसकी जिंदगी का खौफ पैदा हो तो उसे दरिया में डाल दो और बिल्कुल डरो नहीं और परेशान ना हो कि हम उसे तुम्हारी तरफ पलटा देने वाले हैं और उसे मुरसलीन में करार देने वाले हैं। जनाब मूसा की मां ने ऐसा ही किया था। पूरा वाकया भी इसमें है, तफसीरों में भी है कि एक ताबूत जब वक्त विलादत करीब आया जनाब मूसा का, तो जो आम तौर से हालात होते हैं विलादत से पहले के आसार, वो असर जाहिर नहीं हुए जनाब मूसा की वालिदा के यहां। एक आम औरत मालूम होती थी, ऐसा नहीं लगता था कि इनके यहां विलादत होगी। जब विलादत का वक्त करीब आया तो उस मौके के ऊपर जनाब मूसा की वालिदा ने एक ताबूत बनवाया, और ताबूत बनवाने के बाद जब जनाब मूसा पैदा हो गए तो जनाब मूसा की वालिदा ने उनको ताबूत में लिटा दिया, और ताबूत में लिटाने के बाद नील के हवाले कर दिया, जो दरिया है मिस्र में नील, उसके हवाले कर दिया। अब ये जनाब मूसा का जब ताबूत लहरों के ऊपर आया है तो माँ है तड़पेगी तो है कि पता नहीं क्या हो, छोटा सा बच्चा है, इतनी मन्नतों मुरादों से आया और देखो ये हम पानी के हवाले किए दे रहे हैं इस जालिम के खौफ से। लिहाजा आपने अपनी बेटी ने जनाब मूसा की बहन को हुक्म दिया, उनका नाम कुलसूम था, कि बेटी देखो देखती रहना कि भाई कहाँ जा रहा है और इसका ताबूत किधर जाता है। लिहाजा लहरों के ऊपर ताबूत चल रहा था और साथ साथ उनकी बहन दूर से उसको देखती जा रही थी, कहाँ गया, कैसे गया, किधर गया, लहरों के ऊपर अब लहराई और अब डूबा और अब संभला। यहां तक के चलते चलते इसी दरिया नील में से एक नहर कैनाल कट के आता था फिरौन के महल के अंदर। अब आप वाकई निजाम देखिए उसका, ये ताबूत उस सीधी दरिया, इतनी बड़ी दरिया में जाने के बजाय उस कैनाल में आ गया, उस नहर में आ गया, और पूरे दरिया को छोड़ के अब वो नहर के अंदर। ओह अब तो और ये डरी कि अम्मा वो तो ताबूत फिरौन के महल की तरफ गया। अब जाहिर सी बात उस मौके जो बेकरारी बेचैनी होगी, यकीनन दुआ मुनाजात और तमन वो मन्नत मुराद जो भी बहरहाल होगा, कहा बस जाओ देखो देखती रहो। और फिर उसके बाद वो महल से जब ये महल के अंदर से निकला है तो उसके महल के सामने से ये नदी नहर गुजरती थी और उसने तफरी के लिए नहर महल के अंदर से बनवाई थी। ये और जनाबे आसिया जो फिरौन की जौजा थी, ये दोनों बैठे हुए थे, इनके औलाद नहीं थी, तो ये दोनों बैठे हुए थे उसी नहर के किनारे। देखा कि साफ शफाफ पानी नहर और उस पर लहरें, लहरों के ऊपर एक ताबूत चला आ रहा है। तो जनाबे आसिया ने कहा ये क्या है?
कहे तो कोई ताबूत लग रहा है। हाँ तो कहा निकालो निकालो लाओ लाओ लाओ। तो अब जाहिर सी बात है कि बादशाह का हुक्म है, फिरौन का हुक्म है, जल्दी से वो उसके अंदर नदी उस दरिया में गए, नहर में गए लोग और उस ताबूत को निकाला। ताबूत को जैसे ही लाके फिरौन के सामने खोला, ये खड़ा हो गया। अरे ये वही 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 बच्चा तो नहीं है ये कि जिसके लिए खबर दी गई कि मार दिए जाएंगे, ये मारेगा हमको। जनाब आसिया ने कहा कैसी बात करते हो, ये इतना छोटा इतना प्यारा बच्चा, इतना अच्छा बच्चा, अच्छा हमारे तो औलाद भी नहीं, कितना अच्छा होता इसको हम ले लेते, इसको पालते। जनाबे मूसा जनाबे आसिया के आगोश में आ गए। अब जनाबे अब कुदरत का आप इंतजाम देखिए, जनाबे मूसा रोते चले जाए, जैसे ताबूत पे नहीं रो रहे थे, ताबूत से निकले तो वैसे ही जैसे जब तक मां के पेट में बच्चा होता है नहीं रोता है, इधर बाहर आया रोना शुरू कर दिया। अब ताबूत से जैसे ही निकाला रो रहे हैं जनाब मूसा, रोते चले जा रहे, रोते चले। दाइयों को बुलाया गया। अब जाहिर सी बात है छोटा सा बच्चा ना बात समझता है, ना उसके इशारे होते हैं, ना किनाए होते हैं, तो कैसे उसको आखिर बहलाया जाए। दाइयों को बुलाया गया कि भाई दाई को बुलाओ। अच्छा दाइयों में भी किस्में होती थी, बाज ऐसी होती थी किस्में की जिनके तरफ बच्चे मुंह नहीं देते थे, बाज ऐसी होती थी जिनकी तरफ बच्चे मुंह दे देते थे। अगर किसी तरफ मुंह नहीं दिया तो कहते दूसरी को बुलाओ, दूसरी ने तीसरी को बुलाओ। अब जाहिर सी बात है वहां तो कोई कमी थी ही नहीं, दाइयों को बुलाया। जनाब मूसा ने किसी तरफ मुंह दिया ही नहीं। वहीं पे ये मंजर जनाब मूसा की बहन देख रही थी कुलसूम, कि दाइयां बुलाई जा रही हैं और किसी को ये मुंह नहीं दे रहे मूसा, इन्हें हमारा भाई जो है किसी के तरफ रुख नहीं कर रहा है और किसी के सीने से गिजा हासिल नहीं कर रहा है। तो एक मरतबा करीब आई है जनाब कुलसूम, उन्होंने कहा कि मैं एक औरत को जानती हूं, एक दाई को, अगर वो आएगी तो उसका दूध बड़ा मीठा है और वो फौरन ये बच्चा पिएगा। तो कहा अच्छा ठीक उसको भी ले आओ। अब आप इंतजाम देखिए, जनाबे मूसा की बहन दौड़ती हुई गई घर, अम्मा जल्दी चलिए भाई वहां रो रहा है। कहा खैरियत तो है? कहा सब बिल्कुल ठीक है। अब वो वहीं महल के सामने से गुजरा था, उसको इस तरीके से निकाला कि जल्दी चलिए बस बाद में बताऊंगा फिर मैं। अब वो खैर जनाबे मूसा की वालिदा को लिए हुए महल में आई। जैसे ही जनाबे मूसा की वालिदा ने मूसा को अपनी गोद में लिया, चुप हो गए, सीने से लगाया, वो गिजा हासिल की उन्होंने। उसके बाद जनाबे मूसा की वालिदा सुबह शाम आती थी, इनको गिजा देती थी, फिर चली जाती थी गिजा देने के बाद। उसी का तस्करा यहां के ऊपर अल्लाह कर रहा है इस सूरह कसस में, कि फिरौन की फिर फिरौन वालों ने उस ताबूत को उठा लिया कि अंजाम कार इनका दुश्मन और इनके लिए बायस रंजो अलम बने। बेशक फिरौन और हामान और इनके लश्कर वाले सब गलती पर थे, और फिरौन की जौजा ने कहा कि ये तो हमारी और तुम्हारी आंखों की ठंडक है, इसको कैसे कत्ल कर दोगे, इतना प्यारा बच्चा, इसको हम पालेंगे, ये हमारा वारिस बन जाएगा, लिहाजा इसे कत्ल ना करो, शायद ये हमें फायदा पहुंचाए और हम इसे अपना फर्जंद बना लें। और वो लोग कुछ नहीं समझ रहे थे और मूसा की मां का दिल बिल्कुल खाली हो गया कि करीब था को इस राज को फाश कर दें, किसको, कि ये बच्चा मेरा ही है। जाहिर से मां है, रहाइश हो नहीं रही है, करीब था कि इस राज को फाश कर दे कि मेरा बच्चा है, अगर हम उनके दिल को मुतमइन ना बना देते। हमने उनके दिल में इत्मीनान डाल दिया, खबरदार कुछ कहना नहीं, बस खामोशी से जाओ, दूध पिलाओ, दूध पिला के वापस आ जाओ, कुछ बोलना नहीं, कुछ कहना नहीं, कहां से आया, कैसे आया, किस तरह आया, तुम्हारा है, किसका है, कुछ ना कहना, बस जाओ और तुम दूध पिलाओ और वापस आ जाओ। सुना हमने फाश कर देती अगर हम उनके दिल में इत्मीनान न डाल देते, ताकि वो ईमान लाने वालों में शामिल हो जाएं। और उन्होंने उनकी बहन से कहा कि तुम भी इसका पीछा करो, जब मैंने अभी जो वाकया बयान किया है, पीछे पीछे रहो, पीछा करो। तो उन्होंने दूर से मूसा को देखा, जबकि उन लोगों को एहसास भी नहीं था कि कौन देख रहा है, क्योंकि जनाब मूसा की जो बहन थी वो इस तरीके से दूर से देख रही थी, किसी को अंदाजा ना होने पाए कि उनका भी कुछ इससे रिश्ता है।
और हमने मूसा पर दूध पिलाने वालियों का दूध पहले ही से हराम कर दिया था कि किसी का दूध पिएंगे ही नहीं मूसा सिवाय अपनी मां के, हराम कर दिया। तो मूसा की बहन ने कहा, क्या मैं तुम्हें ऐसे घर वालों का पता बताऊं जो इसकी किफालत कर सकें और इसके खैरख्वाह भी हों? फिर हमने मूसा को उनकी मां की तरफ पलटा दिया ताकि उनकी आंख ठंडी हो जाए और वो परेशान न रहें और उन्हें मालूम हो जाए कि अल्लाह का वादा बहरहाल सच्चा है, अगर लोगों की अक्सरियत इसे अगरचे लोगों की अक्सरियत इसे नहीं जानती है और नहीं समझती है कि अल्लाह कैसे वादा करता है और कैसे वो अपने वादे को पूरा करता है। बस इंशाल्लाह बाकी जी कोई सवाल है? अब इसके आगे की जो गुफ्तगू है इंशाल्लाह वो इसी के बाद सूरह कसस, बड़ा बड़े प्यारा वाकया और बाकी जो वाकयात हैं बड़े अच्छे वाकयात हैं इसमें, यानी अच्छे इस लिहाज से कुरान तो पूरा ही अच्छा है इसमें, इस अच्छे इस लिहाज से कि इबरतें और नसीहतें जो हैं बहुत हैं हकीकत में अगर इस सूरह में गौर किया जाए। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात। أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء। आपके ज़हन आली में सिलसिले गुफ्तगू महफूज होगा कि दो संडे आपकी खिदमत में सिलसिले अज़ान व अकामत बयान किया और उसके बाद यहाँ से सिलसिला नमाज का शुरू। आज नमाज के कुछ फ़ायदे आपकी खिदमत में अर्ज़ करना है। आने वाले दर्स में हकीकत में मासूम ने तरीक़े नमाज जो बताया है वो आपकी खिदमत में हदीस की रोशनी में अर्ज़ करना है कि नमाज हमें कैसे पढ़ना चाहिए। कभी कभी मकाम अफसोस हो जाता है कि हम कोई काम करते तो हैं लेकिन एक बड़ी उम्र तक हमें इस बात का एहसास नहीं हो पाता है कि जो हम काम कर रहे हैं इसे करना कैसे चाहिए। करते तो हैं, अमल की तरफ हम रागिब हो जाते हैं, मुतवज्जे हो जाते हैं लेकिन हम उसकी उससे पूरी तरीके से फ़ायदा नहीं उठा पाते जैसा हमें उठाना चाहिए। ये खलील खुदा जनाब इब्राहिम की दुआ है। सूरह इब्राहिम में कुरान मजीद का 14वां सूरा है, उसकी 40 नंबर की आयत, रब्बि जलनी मुकीम सलात व मिन ज़ुर्रियती रब्बना तकब्बल दुआ। ऐ मेरे पालने वाले मेरी औलाद को भी नमाज का पाबंद बना दे। ऐ मेरे पालने वाले और मेरी दुआ को कबूल कर ले। ये एक आयत है और खलील खुदा की दुआ है। नमाज बहुत ही अहम है, रुकन दीन है, सुतून ईमान है, राबिते अब्द माबूद है, बहुत अहम है। इसे तर्क नहीं करना चाहिए, इसे बजा लाना चाहिए और खाली बजा ही नहीं लाना चाहिए बल्कि इसकी मार्फत भी हासिल करना चाहिए। नमाज गुनाहों से भी बचने का जरिया, खुद कुरान ने भी वादा किया है और अहादीस में भी वारिद है। पैगंबर इस्लाम फरमाते हैं जब भी किसी नमाज का वक्त आता है एक मलक लोगों के दरमियान आवाज देता है, अय्युहन्नास, ऐ लोगों, जो तुमने अपनी पुश्त पर पीठ पर आग रोशन कर रखी है उठो और अपनी नमाज के जरिए से इसे बुझा दो। यानी इंसान बेदार होता है, कभी कुछ करता है, कभी बातें करता है, कभी कुछ गुनाह सरजद हो जाते हैं, तो जब नमाज का वक्त होता है यानी जब नमाजी के लिए अजान के जरिए उसे आवाज दी जाती है तो इधर अजान की आवाज आती है, उधर एक मलक के मुकर्रब आवाज देता है।
कि तुमने जो अपनी पुश्त पर आग रोशन कर रखी है उसे नमाज के जरिए से बुझा दो। नमाज तो सभी पढ़ते हैं लेकिन बहरहाल अव्वल वक्त की बहुत ज्यादा फजीलत है। अव्वल वक्त के बाद इजाजत है नमाज पढ़ने की, और धीरे धीरे जब वक्त खत्म होता रहता है तो उसमें माफी दी है, यानी पढ़ सकते हैं, कजा से बेहतर है। लेकिन सबसे बेहतर वक्त जो है नमाज का अव्वल वक्त है, और अगर अव्वल वक्त के साथ साथ जमात मिल जाए तो क्या कहना, उसका भी एक सवाब है इंशाल्लाह किसी दिन अर्ज किया जाएगा। कि जैसे जैसे जमात की सफें बढ़ती जाती हैं वैसे ही परवरदिगार उसके सवाब में इजाफा करता जाता है। छठे इमाम फरमाते हैं, देखें अव्वल वक्त की फजीलत, जब कोई बंदा अपनी नमाज को उसके वक्त पे अदा करता है, जवाल हुआ, अजान हुई, आपने नमाज पढ़ ली, अभी मगरिब की अजान होगी, फौरन इकामत होगी, नमाज होगी, सब जगह अव्वल वक्त पे होती है। मगरबैन की जोहर में तो क्या है, जवाल कभी आगे पीछे रहता है तो 10-20 मिनट आगे पीछे होती है। लेकिन नमाज जमात और अव्वल वक्त में किसकी ज्यादा फजीलत है, यह खुद आगा का भी जुमला है, मसले में मौजूद है कि नहीं मालूम। यानी बहुत ज्यादा फजीलत, एक रकात के बदले 73,000 रकात, और 10 आदमी से ज्यादा हो जाए तो फरिश्ते हिसाब नहीं कर पाते। तो अव्वल वक्त जब नमाज पढ़ता है तो यह नमाज क्या कहती है, अपनी नमाज को उस वक्त में पढ़ता है और उसके हदूद की हिफाजत कर, कैसे रुकू करना है, कैसे सजदा करना है, इन सब चीजों की हिफाजत करता। तो यह नमाज बिल्कुल साफ और शफाफ होकर आसमान की तरफ बुलंद होती, कहती है परवरदिगार इसने मेरी हिफाजत की, तू भी इसकी हिफाजत कर। और जब इसी नमाज को, नमाज तो पढ़ रहे हैं, आए न रुकू का पता, न सजदे का पता, न कयाम का पता, न तकबीर का, आए नमाज पढ़ रहे हैं, अभी इतने ही मुसलमान हुए हैं कि सफों में आ गए हैं, लेकिन उसे कैसे पढ़ना चाहिए इसकी तरफ मुतवज्जे नहीं। तो नमाज के हुदूद की गोया की हिफाजत करता है और बहुत ताखीर से पढ़ता है, तो यह नमाज सियाह काली और धुधली होके आसमान की तरफ बुलंद होती, कहती परवरदिगार इसने मुझे बर्बाद किया, तू भी इसे बर्बाद कर। तो हमें नमाज भी पढ़ना है, अव्वल वक्त पे पढ़ना है, जैसे दीन मजहब ने बताया है वैसे पढ़ना। फिर आप देखें तीसरी हदीस में पांचवें इमाम फरमाते हैं यह मलाइका की दुआ का सबब है। अगर हम चाहते हैं कि मलाइका हमारे लिए दुआ करें तो क्या करना चाहिए, पांचवें इमाम ने फरमाया हमारे शियों में से जब कोई बंदा, शियों की कैद लगाई, जब हमारे शियों में से कोई बंदा नमाज के लिए खड़ा होता है तो उसके मुखालफीन की तादाद के बराबर, शिया के सामने कितने दूसरे उनके इनकी मुखालफीन के तादाद के बराबर मलाइका इसको अपने घेरे में ले लेते हैं और इसके पीछे नमाज पढ़ते हैं, इस बंदे शिया के पीछे नमाज पढ़ते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं यहां तक कि वो नमाज से फारिग हो जाता है। जितने हमारे कायनात में दुश्मन हैं, मुखालिफीन हैं, इनकी तादाद के बराबर मलाइका आके घेर लेते हैं, वो दुआ करते हैं। तो हमारे अंदर जो है ये चीज होना चाहिए। यही नमाज जन्नत का भी सबब है। कैसे है, छठे इमाम फरमाते हैं एक नमाज फरीजा फज्र, जुहर या असर या मगरिब या ईशा, कोई एक नमाज फरीजा 20 हज से बेहतर है, 20 हज से बेहतर है, और एक हज उस घर से बेहतर है जो सोने से भरा हो, उसमें से खैरात देकर सब खत्म कर दिया जाए, पूरा घर सोने से भरा हुआ है, राह जो भी आया देते गए दे। इतनी खैरात करना हज के मुकाबले में कमतर है, और एक नमाज फरीजा को उसके हुदूद की रियायत करते हुए पढ़ना 20 हज से अफसल।
हम आप हज करके आते हैं कितना खुश होते हैं, वाजिब है, अगर इस्तेतात है, पैसे है तो कलमा है, लेकिन नमाज सबसे अहम है, जिसके लिए हदीस कुदसी जुमला इन रुद्दत रुद्द मासिवा, इन कुबिलत कुबिला मासिवा, जिसकी नमाज कबूल हो गई उसके सारे अमाल कबूल हो जाएंगे, और जिसकी नमाज रद्द हो गई उसके सारे अमाल रद्द हो जाएंगे। पांचवें इमाम फरमाते हैं, मुसल्ली नमाज पढ़ने वाला, नमाज पढ़ने वाले के लिए तीन शरफ है। जब वो नमाज पढ़ने खड़ा होता है तो मलाइका उसके दोनों कदमों से लेकर आसमान तक उसको घेर लेते, पैर से लेके आसमान तक मलाइका इसको घेर लेते हैं, और आसमान से लेकर उसके सर तक उस पर खैर व बरकत नाजिल करते रहते हैं, बिखेरते रहते हैं। अगर मुसल्ली नमाज पढ़ने वाला ये जान जाए कि वो किससे बातें करता है तो कभी अपनी गुफ्तगू को खत्म न करे। आप चाहे जिक्र रुकू पढ़ते हैं, जिक्र सजदा पढ़ते हैं, इसमें क्या है, बंदा अपने माबूद से बातें करता है। सूरह बनी इसराइल में इशाद होता है, इन्नी माकुम लइन अकमतुमुस सलात, मैं तुम्हारे साथ हूं अगर तुम नमाज कायम करने वाले। अब सोचिए अगर हमारे साथ दो चार अफराद इस दुनिया के हो जाते हैं कि भाई कोई दिक्कत हो तो बता देना, कोई परेशानी हो तो बता देना, कोई साहिब इख्तदार हमको दिलासा दे देता है, तो अब हमारी खुशी की कोई हद और इंतहा नहीं, हमारे पास तो इतने अफराद हैं, हम देख लेंगे, हम ये कर लेंगे, हम वो कर लेंगे। और अल्लाह क्या कह रहा है सुने बनी इसराइल में, इन्नी माकुम लइन अकमतुमुस सलात, मैं तुम्हारे साथ हूं अगर नमाज कायम करने वाले हो। तो हम नमाज तो पढ़ रहे हैं लेकिन हमें नमाज की जैसी मारफत चाहिए वैसी नहीं है। आज आप देखें अगर किसी बरसों के बाद, अब तो बहुत आसान हो गया है, बरसों के बाद किसी दोस्त का या उसका फोन आ जाए तो आदमी क्या सोचता है कि बात करते ही रहता है, सोचता है ये सिलसिला खत्म ना हो, खत्म ना होने पाए। आखिरी हदीस हमारे यहां 20 मिनट पहले ही अलार्म है। आखिरी हदीस इस सिलसिले की, छठे इमाम फरमाते हैं अल्लाह के नजदीक सबसे पसंदीदा अमल नमाज है, सबसे पसंदीदा, जो अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंद है, और ये अंबिया की वसीयतों के में से है, और वसीयत में भी कभी कभी कुछ हर्फ आखिर होता, उन वसीयतों में सबसे आखिरी चीज जो है वो नमाज है, यानी इसकी सबसे अहमियत वसीयत में भी। बस एक इंसान के लिए ये कितनी अच्छी बात है कि वो गुस्ल करे या वजू करे और खूब अच्छी तरह पूरा वजू करे और एक ऐसे गोशे में चला जाए जहां उसको कोई न देखे, सिर्फ अल्लाह ताला उसको देखे कि वो रुकू कर रहा है, सजदा कर रहा है, और जब कोई बंदा सजदा करता उसका सजदा तूलानी होता है तो इब्लीस तड़प जाता है, चिल्ला उठता है और कहता हाय अफसोस, आदम की औलाद तो सजदा कर रही है और मैं इनकार करने वाला मर्दूद बारगाह इलाही बन चुका, ये तो अल्लाह की इताअत कर रहे हैं, मैंने अल्लाह की नाफरमानी की, ये लोग सजदा कर रहे हैं और मैंने सजदे से इनकार कर दिया। नमाज की मिसाल, नमाज ऐसी है जैसे खैमे के लिए उमूद, जैसे ये छत लगा हुआ, ये पिलर और ये दीवारें क्या हैं, अगर इस पिलर को दीवारों को हटा दिया जाए तो क्या ये स्लैब सही सालिम रहेगा, नहीं, गिर जाएगा। बस ऐसे ही नमाज की मिसाल है, दूसरे आमाल जो हैं उमूद की हैसियत रखते हैं लेकिन अगर उमूद ही टूट गया तो न मेघ फायदा पहुंचाएगी, कीलें न पर्दा। तो नमाज ऐसे ही है कि जैसे ये जो उमूद, अगर ये बाकी है तो ये सारी चीजें बाकी रहेगी, ये खत्म हो जाएगी तो सारी चीजें। लिहाजा हमें नमाज भी पढ़ना है, नमाज के हुदूद का भी पासो लिहाज रखना है,
نماز کو اس کے وقت پہ پڑھنا ہے. دعا کرتے ہیں پروردگار ہم سب کو اہل بیت کی سیرت پہ چلنے کی توفیق عنایت فرما, مزارات مقدسہ کی حفاظت فرما, علماء اللام کے سایوں کو ہمارے سروں پہ باقی فرما, امام کے ظہور میں تاجیل فرما, ہم سب کو ان کے ایوان انصار میں شمار فرما. وتقبل منا. جزاک اللہ. اس سے پہلے درس میں آپ حضرات سے کچھ سوالات تھے اور ان کے جوابات دیے تھے. اگر آج بھی کوئی سوال ہے تو بسم اللہ, ابھی دو چار منٹ. یہ سب عالم ارواح کی باتیں ہیں. جو چیزیں انتقال کے بعد جو اعمال بتائے گئے ہیں, جو چیزیں بتائی گئی ہیں, وہ قبر سے پہلے کی ہیں, اور جو چیزیں دفن کے بعد کی ہیں وہ دفن کے بعد کی ہیں. عام طور سے جو سوال جواب کا تعلق ہے وہ تدفین کے بعد کا ہے. لیکن اب ظاہر سی بات, اس میں ایک سوال آپ کا یہ ہو سکتا ہے کہ بہت سی میتیں ہوتی ہیں, میدانوں میں پڑی رہتی, تدفین ہی نہیں ہو پاتی, تو ان کے سوال جواب کا کیا؟ تو اسی وجہ سے میں نے کہا کہ یہ عالم ارواح کی باتیں ہیں. اب ظاہر سی بات, جانے والا دنیا سے چلا گیا, یہ ہمارے اور آپ کے سمجھانے کے لیے یہ ہوتا ہے کہ انتقال کے بعد یہاں پہ یہ, یہاں پہ یہ, یہاں پہ یہ, یہاں پہ یہ, ورنہ ظاہر سی بات ہے کہ دنیا سے جانے کے بعد اصل اس کے اعمال ہیں. اگر اعمال اچھے ہیں اس کے لحاظ سے مرنے کے بعد ہی آسانی شروع ہو جاتی ہے. اب اس میں چاہے قبر ہو چاہے نہ ہو, اگر اعمال اور عقیدہ ٹھیک نہیں ہے تو مرنے کے وقت ہی سے تکلیفیں شروع ہو جاتی ہیں. یہ ہے اصل چیز اس میں. اب اس میں سوال جواب کا مسئلہ ہو سکتا ہے اگر قبر وغیرہ کا جس طریقے سے عام طور سے ہوتا ہے کہ ہوتا ہے, غسل دیا جاتا ہے, کفن دیا جاتا ہے, پھر دفن کیا جاتا ہے, اور عام طور سے جو سوال جواب کا تعلق ہے وہ قبر سے ہے. لیکن میں نے کہا کہ یہ وہاں پہ ہے جہاں قبر ہو, لیکن بہت سی آپ کو ایسی میتیں مل جائیں گی جہاں پر قبر نصیب ہی نہیں ہو پاتی, تو ان کے لیے کیا؟ تو اس وجہ سے سوال جواب سب کے لیے ہے, اصل اس کا ایمان اور اس کا عمل ہے. اگر ایمان اچھا ہے, اعمال اچھے ہیں, تو اسی کے لحاظ سے چاہے وہ دفن سے پہلے ہو یا دفن کے بعد, اس کے لیے آسانیاں ہو جاتی ہیں. دونوں چیزیں ہیں. اگر آپ پہلے نیت کر لیتے ہیں, قنوت پڑھتے ہیں, تو کوئی حرج نہیں. آپ کی پہلی رکعت, امام کی دوسری رکعت, سورہ حمد بھی ہو رہا تھا, آپ شریک ہو گئے. اگر آپ چاہیں تو آپ قنوت پڑھیں, یہ قنوت شامل نہیں ہوگا, آپ کو ثواب مل جائے گا آپ کو, اور اس کے بعد قنوت پڑھ کے رکوع میں چلے جائیں. چاہیں تو آپ رک جائیں اور پھر رکوع میں شریک ہو جائیں, کوئی حرج نہیں, کیونکہ جماعت کے لیے حکم یہ ہے جتنی جلدی آپ شریک ہو اتنا زیادہ ثواب ملے گا آپ کو. خطبہ دیکھیے جو ہے, خود تقریباً جتنے بھی مراجع ہیں اور خود آغائے سیستانی نے بھی خطبہ سننے کو سب نے لازم قرار دیا ہے کہ جہاں تک ممکن ہو خطبہ ترک نہ کرو, اور خطبے کے وقت کوئی الگ سے کلام نہ کرو, کوئی الگ سے دوسرا نماز یا قرآن یا تلاوت نہ کرو, بلکہ خطبے کے وقت خطبہ بیٹھ کر سنو. لیکن اگر آپ کسی وجہ سے پہلے خطبے میں نہیں پہنچ سکے, تب بھی آپ واجب کی نیت سے نماز پڑھ سکتے ہیں. اگر آپ دونوں خطبے بھی نہیں, کسی وجہ سے نہیں پہنچے آپ, اگر دونوں خطبے بھی نہیں ملے ہیں, نماز آپ کو مل گئی ہے, تب بھی آپ واجب کی نیت سے ادا کر سکتے ہیں. جی, اور تو کوئی سوال نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے, معبود اس مختصر سی کوشش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, سب کو علم اور معرفت سے آراستہ فرما, مومنین جہاں جہاں بھی آباد ہیں سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما, مولا امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تاجیل فرما, ہم سب کو امام کے غلاموں میں شمار فرما. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد کی تلاوت فرما کر اس درس میں جو حضرات موجود ہیں ان کے مرحومین اور وہ سارے مومنین اور علماء جو آج ہمارے درمیان میں نہیں ہیں ان کی ارواح کو بخش دیں.